सो हेलो एंड वेलकम गाइज इन न्यू ब्लॉग। और गाइज अभी मैं कार में और मतलब मंदिर में जा रहे हैं। सो गाइज अभी मैं सबसे टॉप पे आ गया हूँ और व्यू देखोगे मतलब चारों तरफ पहाड़ी के नीचे खाई पूरी देखो यार। सो गाइज अभी हम आए कुएं पे, देखो गहरा कुआ ऊपर से चाले। सो गाइज ये बहुत ज़्यादा गहरा कुआ है। सो गाइज जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये मतलब पानी पानी से और यहाँ पे ब्लैक ब्लैक मिट्टी है। तो यहाँ पे क्या है कि गाइस यहाँ पे ना पानी भर जाता है। यहाँ पे एक नदी है चम्बेल, अभी तो मतलब फिर भी सूख गई गर्मी की वजह से, पर बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अभी इसका डैम भी दिखाऊंगा जो पहला डैम था, पर ये तो अभी नया डैम कहीं और बन चुका है। गाइस अभी मेरे पीछे है डैम और मैं अभी फिसलता, इस तरफ से पानी आता है और ये डैम पूरा ये नीचे तक है। सो सीन ये है इस डैम का कि ये बंद हो चुका है और वो मेरे को डर लग रहा है चढ़ते हुए। हिल्ला भाई, हिल्ला है, दूर हो जाओ भाई। सो पूरा पानी आता है और इसमें मगरमच्छ भी आते हैं इस नदी में, जिसको मैंने बताया चम्बेल में। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, जिससे आप मेरी न्यू ब्लॉग्स देखते रहो। Call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some games you wanna play. I'm walking to your house, nobody's home, just me and you and me alone. We're just playing hide and seek, it's getting hard to breathe under the sheets with you. I don't wanna play no games, I'm tired of always chasing after you. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said Ali.